हेलो माय डियर वंस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आप जहाँ भी रहें हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, अपने बच्चों के साथ, अपने परिवार के साथ सदा खुश रहें। मेरी ईश्वर से आप सभी लोगों के लिए यही दुआ है, यही विनती है। फ्रेंड्स, आज मैं ये कहने आई हूँ कि अचानक से एक मेरे दिमाग में एक बात आई और सोचा मैं अपनी फैमिली से शेयर करूँ। आप सब मेरी फैमिली हैं तो इसलिए एक्चुअली सारी ज़िंदगी लोग एक्सप्लोर नहीं कर पाते कि आखिर उनको करना क्या है। मैं ऐसा समझती हूँ या फिर मुझे ऐसा लगता है कि आजकल के ज़माने में जो अपने मेरिट को एक्सप्लोर कर लेता है, जो ये जान जाता है कि उसके भीतर की काबिलियत क्या है, वो सक्सेसफुल हो जाता है। और जो उसको एक्सप्लोर नहीं कर पाता वही पीछे रह जाता है। तो जैसे सचिन तेंदुलकर, उन्होंने बचपन में ही एक्सप्लोर किया। उनके फैमिली ने, उनके माता पिता ने उनको देख के ही अनुमान लगा लिया था कि मेरा बच्चा जो है सो एक क्रिकेटर ही बनेगा, है ना। तो अगर उनको हम बॉल की जगह पर कागज़ और सिर्फ कलम थमा दिए होते और सोचते कि वो पीएम बन जाए, सीएम बन जाए या फिर आईएएस अधिकारी बन जाए, तो क्या वो उस फील्ड में कर पाते? नहीं कर पाते, क्योंकि उनका नेचर जो था वो एक क्रिकेटर बनने का था। तो इसलिए उनको सही गाइडलाइन और उनका जो एक्सप्लोर हुआ उनके फैमिली के द्वारा, या फिर बहुत लोग ऐसे होते हैं जो फैमिली उनके एक्सप्लोर नहीं कर पाते, नहीं जान पाते कि क्या कर सकते हैं, तो वो सारे जीवन भटकते रह जाते हैं। कुछ लोग ऐसे भी हुए हैं जिन्होंने खुद से अपने आप को एक्सप्लोर किया है। मेसी जो हैं, जो फुटबॉल खेलते हैं, कितने बड़े खिलाड़ी हैं। अगर उनको हम क्रिकेटर बनाएँ, उनको हम क्रिकेट थमा दें, बल्ला थमा दें, तो क्या वो कर पाएँगे? नहीं कर पाएँगे। उनके लिए परफ़ेक्ट क्या है? तो वो एक फुटबॉल, है ना? तो ब्लेड का काम कुल्हाड़ी नहीं कर सकती, कुल्हाड़ी का काम ब्लेड नहीं कर सकती। चिड़िया आसमान में उड़ सकती है, तैर नहीं सकती, और जो मछली है वो तैर सकती है, उड़ नहीं सकती। तो आप अपनी काबिलियत पर भरोसा रखें, अपने आप को एक्सप्लोर करें और उस डायरेक्शन में आगे बढ़ें। आप ज़रूर कामयाब होंगे और आप ज़रूर सफलता को प्राप्त करेंगे। मैं मानती हूँ कि अभी मैं सक्सेसफुल नहीं हूँ, और मेरी जो कहा जाए कि ईश्वर की देन, जो मेरी जो अपनी प्रकृति है वो है साहित्य में, और मेरा रुचि जो है सो इंटरेस्ट जो है उसी में है। लेकिन फिर भी अभी मैं अपनी जॉब की प्रिपरेशन कर रही हूँ। उम्मीद है कि आप सभी लोग मेरे लिए दुआ करेंगे, विनती करेंगे। आप सबका साथ और आप सभी का आशीर्वाद रहा तो निश्चित ही मैं अपने मुकाम को हासिल कर पाऊँगी। और जो भी ये वीडियो देख रहे हैं और जो नहीं भी देख रहे हैं, ये सारे ब्रह्मांड को, ये सारे जीव को, इस संसार के समस्त प्राणी को, या सभी के लिए मैं ईश्वर से दुआ करती हूँ कि हे ईश्वर, आप सभी लोग जहाँ हैं जैसे रहे खुश रहें, आपको आपकी मंजिल मिले। और यही कहते हुए मिलती हूँ अगले वीडियो में। तब तक के लिए मुझे दें इजाज़त। नमस्ते, गुड बाय। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।